Hi, hello, namaskar and assalamu alaikum to all my friends and viewers of HD Goat Farms. सबसे पहले आपको जो शब गई शब बारात की बहुत बहुत मुबारकबादी। परवरदिगार हम सब के आमाल कबूल करें और साथ ही साथ आप सबको आज जुमा भी बहुत बहुत मुबारक। सबसे पहले मैं आप तमाम लोगों का दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जिन्होंने मुझे ताउन किया गरीब लोगों तक राशन पहुँचाने के अंदर, क्योंकि सिर्फ आप लोगों के छोटे छोटे हिस्से से कई सारे फैमिलीज़ तक ये राशन पहुँचा है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमने कम से कम 300 से 350 फैमिलीज़ कवर की। आप तमाम लोगों का, जिन लोगों ने फाइनेंशियल हेल्प किया, जिन लोगों ने फ़िज़िकल हेल्प किया, जिन लोगों ने घर घर जाके ये राशन पहुंचाया, आप सबको परवरदिगार दुनिया में भी इसका अजर दे, आखिरत में भी अजर दे। जज़ाकल्लाह खैर। बहुत ही दिल से आप सबका शुक्रिया बोलना चाहता हूँ। आज 10 अप्रैल जुमा, हम सबको ये दिन का बेसब्री से इंतज़ार था। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बोलना चाहूँगा कि मुझे आपको एक बैड न्यूज़ देनी है और 2 गुड न्यूज़ देनी है। लेकिन मैं आपको गुड न्यूज़ देने से पहले बैड न्यूज़ देना पसंद करूँगा ताकि आपको गुड न्यूज़ लगे। तो बैड न्यूज़ ये है कि मुझे कम से कम 600 एप्लीकेशंस आए ये कॉन्टेस्ट के लिए। उसमें से 500 से ज़्यादा एप्लीकेशंस, जी हाँ आपने सही सुना, उसमें से 500 से ज़्यादा एप्लीकेशन डिस्क्वालीफाई होते हैं। क्योंकि मेरा जो पहला सवाल था वो सवाल ये था कि आप पर्सनल लेवल पे कोरोना वायरस को अवॉइड करने के लिए क्या स्टेप्स ले रहे हैं। मतलब आप खुद क्या कर रहे हैं जिससे कोरोना वायरस नहीं फैले। आप सब में 80% लोगों से ज़्यादा लोगों ने ये बताया कि कोरोना वायरस के लिए क्या करना चाहिए। क्या करना चाहिए ये तो आपको मीडिया भी बता रहा है, फ़ोन के ऊपर वो औरत भी बता रही है, हर दूसरे सेकंड जो आपको मैसेज आता है वो भी बता रहा है कि आपको क्या प्रिकॉशन लेना चाहिए। हर चैनल के ऊपर आपको प्रिकॉशंस का पता चल रहा है। बट हमारा सवाल ये था कि आप खुद क्या प्रिकॉशंस ले रहे हैं। अब आपको मैं देना चाहता हूँ गुड न्यूज़। अगर हम ये सिनेरियो करंट देखें तो मोर देन 80% लोग डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे, जो मैं नहीं चाहता। तो मैं आपको एक और मौका देता हूँ करंट सिचुएशन के हालात भी देखते हुए, क्योंकि अगर आज विनर अनाउंस होता है तो जेन्युइनली 80% तो उसमें से निकल जाएंगे और ये मैं नहीं चाहता। दूसरी चीज़, अगर आज विनर अनाउंस होता है तो जो विनिंग प्राइज़ है वो विनर नहीं लेके जा सकता, क्योंकि करंट लॉकडाउन की वजह से। तो जो गवर्नमेंट ने लॉकडाउन इम्पोज किया है हमारे लिए, इसके सपोर्ट में और आप सब को एक और चांस देने के लिए मैं ये विनिंग अनाउंसमेंट पोस्टपोन करता हूँ। और इसके साथ आपको एक और मौका मिलता है कि आप जाके सही जवाब दे कमेंट्स के अंदर। लेकिन जो आप कमेंट में अपना जवाब देंगे आप इस करंट वीडियो के अंदर नहीं देंगे। आपको जो जवाब देना है हमारी प्रीवियस वीडियो जिसके ऊपर कॉन्टेस्ट स्टार्ट हुआ था, उसी के कमेंट सेक्शन में आप जितने भी चाहे जवाब दे सकते हैं। कोई जवाब में रिस्ट्रिक्शंस नहीं है, कितनी बार भी आप कमेंट्स कर सकते हैं, उसके ऊपर भी रिस्ट्रिक्शन नहीं है। लेकिन प्लीज़ आप सवाल समझें।
कि सवाल ये है कि आप पर्सनली कोरोना वायरस अवॉइड करने के लिए या कोरोना वायरस नहीं फैले उसके लिए आप पर्सनली क्या प्रिकॉशंस ले रहे हैं। अब सेकंड सबसे अच्छी गुड न्यूज़, बट ये गुड न्यूज़ देने से पहले मैं अपने जितने भी YouTube के फैमिली मेम्बर्स हैं, मतलब आप सबका तहे दिल से शुक्रिया बोलना चाहता हूँ। साथ ही साथ मैं परवरदिगार का शुक्र करता हूँ कि मुझे इतनी अच्छी ऑडियंस मिली है, इतनी अच्छी ऑडियंस कि मैं आपके कुछ मैसेजेस देख के स्टन हो गया। मुझे कुछ मैसेजेस आए कि भाई अगर हम जीते या ना जीते उसके बावजूद भी हमें तहे दिल से खुशी होगी कि जो भी ये प्राइज़ जीते। बेहद खुशी की बात है कि आप एक दूसरे के लिए भी खुश होते हैं। अल्लाह का शुक्र है कि मेरे पास राउंड अबाउट 4000 सब्सक्राइबर्स हैं, लेकिन इतने अच्छे सब्सक्राइबर्स हैं कि मैं दिल से परवरदिगार का शुक्र करता हूँ और आप सबका एक बार दिल से तहे दिल से बहुत ही थैंक यू कि आप इतना मुझे सपोर्ट करते हैं और इतने अच्छे ऑडियंस है। तो गुड न्यूज़ ये है, सबसे अच्छी गुड न्यूज़, कि हर साल हम एक विनर सिलेक्ट करते हैं, लेकिन इस बार जो फर्स्ट विनर सिलेक्ट किया जाएगा उसको तो मिलेगा अलादीन, जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। माशाल्लाह से बेहतरीन टॉप मोस्ट क्वालिटी का गुलाबी कोटा है। राउंड अबाउट 4 दांत होगा, 6 दांत फ्रेश खोल रहा होगा और इसकी हाइट रहेंगी अप्रॉक्सीमेटली 37-38 इंच। और आप भाइयों के लिए मैं बोल दूं कि ये बेहतरीन ब्रीडर है और मैंने पर्सनली देखा है कि इसके बच्चे बहुत ही आउट क्लास निकलते हैं। और इस बार एक विनर सिलेक्ट नहीं किया जाएगा, तो फर्स्ट विनर तो होगा अलादीन, सेकंड विनर को 25,000, जी हाँ आपने सही सुना, 25,000 का गिफ्ट कूपन मिलेगा। ये गिफ्ट कूपन से आप HD फार्म से कोई भी बकरे के पेमेंट में एडजस्ट कर सकते हैं, या आप HD फार्म के पलाई के पेमेंट के अंदर भी ये 25,000 का कूपन एडजस्ट कर सकते हैं। और थर्ड गिव अवे का गिफ्ट कूपन होगा 15,000 रुपये का, जी हाँ 15,000 रुपीज़ का। ये 15,000 का कूपन भी आप बकरे की पेमेंट में एडजस्ट करा सकते हैं या बकरे की पलाई के अंदर एडजस्ट करा सकते हैं। अब जो ये कैश गिव अवे कूपन है इसकी वैलिडिटी रहेंगी 1 साल की, जो आप 1 साल के ड्यूरेशन में, मतलब नेक्स्ट गिव अवे 2021 से पहले इसको अवेल कर सकते हैं, चाहे आप वो बकरे की पेमेंट में हो या चाहे आप बकरे की पलाई के अंदर एडजस्ट करें। और आखिर में मैं आप सबसे सिर्फ ये बोलना चाहूँगा कि कभी कभी मेरी वीडियोस काफ़ी लंबी हो जाती है, लेकिन ये वीडियोस मैं सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के लिए बनाता हूँ। चाहे वो डाइट की वीडियोस हो, चाहे वो बकरा ख़रीदने से पहले के प्रिकॉशंस की वीडियोस हो, चाहे वो बकरा ख़रीदने के बाद की प्रिकॉशंस की वीडियोस हो। और ये वीडियोस बनाने का सिर्फ एक मकसद है कि चाहे आप बकरा मुझसे ले या मुझसे बकरा ना ले, चाहे मैं रहूं या नहीं रहूं, ये वीडियो से आपको इतनी कंप्लीट एंड टू एंड इंफॉर्मेशन मिले कि चाहे अगर आप मुझे कांटेक्ट नहीं भी करें तो भी आपको पूरी नॉलेज रहे। एंड में सिर्फ मैं आपको एक बात बोलता चलूँ कि जो भी डाइट की वीडियोस है वो मेरी पर्सनल एक्सपीरियंस से, जो मैंने डाइट के अंदर वेट गेन किया हूँ उसके बेसिस पे बनी है। और ये सब वीडियोस मैंने अपने यूट्यूब चैनल की प्लेलिस्ट में भी अलग एक फॉर्मेट में बना के डाली है। अल्हम्दुलिल्लाह राउंड अबाउट 11 वीडियोस है सिर्फ डाइट के रिलेटेड। अगर आप विदाउट स्किपिंग कंप्लीट वीडियोस देखें तो आपके दिमाग में जो भी डाइट को लेके सवाल है इंशाल्लाह उसका सबका आपको जवाब मिल जाएगा। और इंशाल्लाह गिव अवे का विनर 27 रमज़ान
मीन्स 27 रमज़ान जो मई एंड के आसपास आएगा, उस दिन इंशाल्लाह विनर अनाउंस किया जाएगा। फर्स्ट विनर भी, सेकंड विनर भी और थर्ड विनर भी। बस आप सबसे गुजारिश है कि रमज़ान आ रहा है, अगर मेरी कोई भी बात का आपको बुरा लगा हो तो मुझे माफ़ करना और मुझे अपनी दुआओं में याद रखना। And at last, thank you very much for watching this video and take good care of yourself and see you soon. Allah Hafiz.